दोस्तों नमस्कार। मैं सुरजीत यादव आपका स्वागत करता हूं यादव जी टेक चैनल पे। आज हम फिर लेकर आए एक नई वीडियो जिसमें हम आपको बताएंगे कि किस तरह से हम अपने यूट्यूब वीडियो के अंदर साउंड लगा सकते हैं। इससे पहले वाली वीडियो हमने बात की थी बैकग्राउंड म्यूजिक कैसे लगाएं। अब इस वीडियो में हम बात करेंगे बैकग्राउंड साउंड कैसे लगाएं। तो उसके लिए भी सिंपली कुछ नहीं करना, हमें यूट्यूब खोलना है। जब आप यूट्यूब ओपन करोगे तो आपको सर्च बार में जाकर सर्च करना है नो कॉपीराइट साउंड। ये आ गया नॉन कॉपीराइट साउंड का चैनल। इस पे आपको सभी प्रकार की वीडियो के लिए साउंड मिल जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना, लेकिन आपको एक बात ध्यान ये रखनी है कि जब भी आप इनका साउंड इस्तेमाल करें तो आप जो इनका ये लिखा हुआ है इसमें नहीं है, वो दिखाता हूँ आपको अभी। तो आपको ध्यान में रखना, आप म्यूजिक और साउंड आप इस्तेमाल करें तो इनके डिस्क्रिप्शन पर लिखा हुआ है। देखो, ये देखो, मैं मार्क करके बता देता हूँ आपको। ये देखो, वी सिंपली आस्क दैट यू पुट इन योर डिस्क्रिप्शन। तो आप जब डिस्क्रिप्शन डालते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आप इनका ये इतना दूर ये लिख लें। ये आप जब लिख लोगे तो पूरे एक्सेस देते हैं कि आप इनका साउंड अपने वीडियो में यूज़ कर सकें। लीजिए, उसका वहाँ से आप कॉपी पेस्ट कर देना अपने डिस्क्रिप्शन में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। जल्दी लौटेंगे एक नई वीडियो लेके नई ट्रिक के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे यादव जी टेक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए, जिससे हमारी आगे के आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।